शरारती बंदर शेर को पत्थर मारता है, फिर उसे उठाकर भागने लगता है, लेकिन बेचारा पकड़ा जाता है। ये सब उसका बाप देखकर घर जाता है। वो गोश्त के टुकड़े करता है और उसमें दवाई डालता है और अपनी कार में उसे शेर के पास ले जाता है। सारी प्लेट्स रखने के बाद उन्हें इनवाइट करके खुद भाग जाता है। चालाक बंदर अपने बेटे को बचा लेता है, लेकिन सारे शेर गोश्त खाकर चल बसते हैं। पुलिस को जैसे ही पता चलता है, वो बाप बेटे को जेल ले जाते हैं, लेकिन किसी ने लाइक नहीं किया।